जय हिंद दोस्तों मैं शुभांगी आप सभी का स्वागत करती हूँ टिककर मराठी एस एस सी एग्जाम हमारे नए यूट्यूब चैनल पे तो एस एस के लेक्चर हमने चालू किए हैं आज का है हमारा पंद्रहवा लेक्चर जो बच्चे लेक्चर में आए हैं वो बच्चे ये लेक्चर के लिंक आपके स्टूडेंट तक शेयर कीजिए आपके फ्रेंड्स लोगों तक शेयर कीजिए ताकि हम आगे बढ़ सके ठीक है ये लेक्चर रोज हमारा होता है दोपहर बारह बजे ठीक है चला सगळ्यांना गुड आफ्टरनून सेशनची लिंक शेअर करायची लेक्चर चालू आपलं पंधरावं लेक्चर आहे प्रॅक्टिस सेट पंधरा ठीक आहे रॅपिड फायर आहे याच्यामध्ये आपण जास्तीत जास्त पीवाय क्यू चा समावेश केलेला आहे चालू करू आपलं लेक्चर घ्या पहिला प्रश्न हिंदी व्याकरणांचा आपला काय आहे प्रश्न तर निम्न मेसे किरण के पर्याय वाची शब्द का चयन कीजिए क्या पे किरण के पर्यायवाची शब्द का चयन पर्यायवाची शब्द ढूंढना है हमें यानी कि क्या ढूंढना है समानार्थी शब्द यहाँ पे ढूंढना है समानार्थी शब्द किरण का कौन सा रहेगा हुँ? आभा धूमकेतु प्रभा ज्योति किरण का पर्यायवाची शब्द कौन सा रहेगा और जल्दी हम लाइव लेक्चर लेके आने वाले हैं तो रोज के रोज लेक्चर अटेंड कीजिए चलो कौन सा आंसर सही रहेगा हमारा किरण का पर्यायवाची शब्द यानी की कि किरण शब्द समानात शब्द आप ओलखाए जाए क्या रहेगा किरण का पर्यायवाची प्रभा पर्याय कौन सा बराबर है पर्याय तीन बराबर आगे का क्वेश्चन निम्नलिखित विकल्प में से किस एक वाक्य में क्रिया संबंधी अशुद्धि है चार ऑप्शन हमें दिए हैं कौन सा ऑप्शन पढ़ने के बाद हमें ऐसे लगता है कि ठीक से फ्रेम नहीं किया है वही हमें ढूंढना है पहला ऑप्शन क्या बताता है माँ बच्चे को खाना खिलाती है पे अशुद्धि दी है वही ढूंढना है हमें सिर्फ ठीक है दूसरा ऑप्शन क्या है बच्चा खाना खाता है माँ श्रीलिंगी है तो खिलाती है क्रियापद बराबर है बच्चा खाना खाता है पुल्लिंगी है कृपया एक गिलास पानी बुझाइए ठीक है थीके? और चौथा ऑप्शन क्या है बच्चा पढ़ता है पढ़ने के बाद तुरंत हमें पता चलता है कि ऑप्शन जो थ्री है उसमें क्या दिया है कृपया एक गिलास पानी बुझाइए पानी कभी विजत का पानी विजत नहीं, नहीं वाक्य पानी बुझा नहीं जा सकता ठीक है तो अशुद्ध वर्तनी वाला ऑप्शन कौन सा रहेगा हमारा पर्याय तीन रहेगा ठीक है जिनको जिनको लेक्चर पसंद आता है लेक्चर को लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक ये लेक्चर की लिंक शेयर कीजिए ठीक है आगे का क्वेश्चन निम्नलिखित वाक्यांश के लिए उपयुक्त सार्थक शब्द क्या होगा ठीक है वह स्त्री जो वेदों का ज्ञान रखती हो उस स्त्री को क्या कहते हैं ठीक है ज्ञानी व्यक्ति ज्ञानी स्त्री वह स्त्री जो वेदों का ज्ञान रखती है उसे क्या कहते हैं विदुषी विदुषक ज्ञाती, ज्ञानी क्या कहते हैं उसे हिंदी में मराठी व्याकरण में हमने सीखा है विद्वान का विलोम शब्द क्या रहता है विदुषी रहता है विद्वान मतलब जो पुरुष वेदों का ज्ञान रखता है उसे विद्वान कहते हैं और उसके विलोम में क्या आएगा वह स्त्री जो वेदों का ज्ञान रखती है उसे क्या कहते हैं विदुषी कहते हैं विलोम शब्द में भी बहुत बार ये पूछा गया है विद्वान का विलोम क्या रहेगा विदुषी रहेगा याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट है ठीक है पर्याय कौन सा बराबर है हमारा पर्याय पहला बराबर आगे का क्वेश्चन निम्नलिखित मुहावरे के सही अर्थ का चयन विकल्प में से कीजिए अभी मुहावरे का अर्थ हमें ढूंढना है ठीक है क्या है मुहावरा हमारा पैरों में मेहंदी लगाकर बैठना मतलब क्या पैरों में मेहंदी लगाकर बैठना आलस्य और लाचारी वंश घर में पड़े रहना स्वावलंबी होना लाभ का अवसर उठाना और मृत्यू पैरों में मेहंदी लगाकर बैठना मतलब क्या हम्म आता मराठी आपल्या एखादं काम करायचं नसेल आणि एखादं काम आहे करायला पण आपण करत नाहीये मग आपल्या घरचे काय बोलतात तुझ्या पायाला काय मेहंदी लावलीय का बरं उठत नाही काम करायला म्हणजेच काय में मेहंदी लगा के बेटा आहे क्या मतलब आलसी व्यक्ती और लाचारी वश घरमेपडे रहना पर्याय कोणता बराबर पर्याय पहिला योग्य पुढचा प्रश्न बघण्याच्या आधी एस एस सी भरतीसाठी आपलं नवीन चॅनल आहे टिक्कर मराठी एस एस सी एक्झाम्स म्हणून ज्यांनी अजूनही या चॅनलला सबस्क्राईब केलेलं नसेल चॅनलला सबस्क्राईब करून घ्यायचे याच्यावर आपण एस एस सी जी डी चे सगळ्या विषयांचे क्यू स्वरूपात लेक्चर घेत आहोत आणि लवकरच हे सगळे लेक्चर आपण लाईव्ह घेऊन येणार आहोत त्यामुळे प्रत्येकाने तुम्ही याच चॅनलवर आहात आता ज्यांनी सबस्क्राईब केलं नसेल पटकन करून घ्यायचे आणि मित्र मैत्री लिंक शेअर करायची है उसका अर्थ हमें यहाँ पे ढूंढना है चुल्लू भर पाणी मे डूब मरना मतलब क्या शार्म या ग्लानी अनुभव करना असफल साबित होना गर्व महसूस करना और हताश होना चुल्लू भर पाणी में डूब मरना मतलब क्या चुल्लू चुल्लूभर पाणी में डूब मरना, याने की शर्म या ग्लानी अनुभव करणं एखादी चुकून आपल्याकडून चूक झाली असेल तर आपण शर्मेने लाल होतो बरोबर म्हणजेच काय चुल्लू भर पाणी में डूब मरणा शर्म या ग्लानी अनुभव करना पर्याय एक बराबर आगे या विशेषण के मेल से बनने वाली क्रिया प्रेरणार्थक क्रिया है प्रेरणार्थक क्रिया को रेखांकित किया है इस पद को बदल कर शुद्ध हमें करना है ठीक है शुद्ध वाक्य कौन सा रहेगा पूर्वकालिक क्रिया क्रियाार्थक संज्ञा नामबोधक क्रिया और सहायक क्रिया यह क्या है हमारा शब्दांच्या जाती मराठी व्याकरणामध्ये टॉपिक आहे तोच टॉपिक हिंदीमध्ये आहे शब्दांच्या जातीमध्ये जो काही नाम प्रकार आहे नामालाच हिंदीमध्ये सौग्य म्हटलंय ठीक आहे सौग्या या विशेषण के मेल से बनने वाली क्रिया क्या रहती है हम्म नाम आणि विशेषण यांना एकत्र करून जी क्रिया बनते त्याला काय म्हणतात साध सरळ आहे काय म्हणतात त्याला हम्म सौज्ञा या विशेषण के मेल से बनने वाली क्रिया क्या रहती है नामबोधक क्रिया रहती है ठीक है पर्याय कौन सा बराबर पर्याय योग्य। ठीक है। आगे रेखांकित शब्द समूह के लिए सर्वाधिक उपयुक्त विकल्प चुने मेरा घर पर्वत के ऊपर की समतल भूमि पर है ठीक है क्या क्या है यहाँ पे मेरा घर पर्वत के ऊपर की समतल भूमि पर है यहाँ पे क्या करना है हमें पर्वत के ऊपर की समतल भूमी पर हे यहाँ पे रेखांकित किया है यहाँ पे शुद्ध शब्द योग्य शब्द कोणसा वही ढूंढना है तराई आदित्य का घाटी या उपत्यका मेरा घर पर्वत के ऊपर समतल भूमी पर हे मग पर्वताच्या वरती समतल भूमी याला एक श एकच शब्द कोणता येईल एवढ्या सगळ्या शब्दांमधून एकच शब्द आपल्याला ओळखायचा आहे कोणता येईल तिथे कौन सा शब्द वहां पे मेरा घर पर्वत के ऊपर की समतल भूमि पर है उसे क्या कहते है आदित्य का कते है कहते है आदित्य का ही जी जागा आहे त्याला काय म्हणतात आदित्य का असे म्हणतात पर्याय सा बराबर पर्याय दो बराबर लेक्चर आवडत असेल मनापासून सेशनला लाईक करायचे नियमितपणे आपण इथं लेक्चर घेत आहोत ठीक आहे आणि हे सगळे महत्वाचे प्रश्न आहेत कारण याच्यापैकी खूप सारे मी याच वर्षी झालेले पीवायक्यू घेतलेले आहेत एस एस सी जी ला ठीक आहे पुढे सूर्योदय उपयुक्त वाक्य मे रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त विकल्प निम्न में से क्या होगा सूर्योदय मतलब क्या सूर्योदय का अर्थ सूर्य का उदय होना होता है सूर्योदय का अर्थ सूर्य का छिपना होता है सूर्योदय का अर्थ सूर्य की गर्मी से होता है और सूर्योदय का अर्थ सूर्य का प्रकाश होता है अभी सूर्योदय और सूर्यास्त मालूम होगा ना सूर्योदय सुबह होता है सूर्यास्त शाम को होता है इसे पता चलेगा कौन सा आंसर सही रहेगा हम्म क्या आएगा यहाँ पे सूर्योदय का अर्थ क्या होता है सूर्य का उदय होना पर्याय कौन सा बराबर पर्याय पहला योग्य निम्न वाक्य को शुद्ध कीजिए तुम इस बार अधिक परिश्रम किए हो इसलिए सफलता का अधिक आशा है ठीक है पढ़ने के बाद ही तुरंत पता चलता है कहाँ पे अशुद्ध वर्तन किया है ठीक है तुमने बहुत परिश्रम किया है इसलिए सफलता का आशा है सफलता का आशा ठीक है तुमने इस बार अधिक परिश्रम के कारण सफलता मिलेगी तुम अधिक परिश्रम किए हो अतः सफलता की अधिक आशा है तुमने इस बार अधिक परिश्रम किया है इसलिए सफलता की आशा है कौन सा आंसर सही रहेगा हु? सफलता आशा स्त्रीलिंगी शब्द रहता है आशा इसलिए आशा रहती है ठीक है इसलिए सफलता की आशा है सफलता का आशा नहीं रहेगा, नहीं रहेगा है वो ठीक है कौन सा आंसर बराबर है फिर तुमने इस बार अधिक परिश्रम किया है यहाँ पे क्या है किया है ठीक है इसलिए सफलता की आशा है सफलता की आशा कोणसा आंसर सही ऑप्शन चार बराबर ठीक है पुढचा प्रश्न बघण्याच्या आधी एंड ऑफ इयर सेल चालू आहे ज्यांना ज्यांना डी ची फास्ट ट्रॅक बॅच घ्यायची आपली ठीक आहे बॅच ची फी फक्त आणि फक्त आठशे नव्याण्णव आहे ऑफर मध्ये यासाठी कुपन कोड युज करायचा आहे डी सी फोर झिरो ज्यांना घ्यायचे त्यांनी ऑफर ऑफिस नंबरवर कॉल करा, नंबर करा आणि ही ऑफर एकतीस डिसेंबर पुरतीच मर्यादित आहे ठीक आहे एंड ऑफ इयर सेल चालू आहे चाळीस टक्के सूट आहे ज्यांना घ्यायची ऑफिस नंबरवर कॉल करा लवकरात लवकर याच्यावर लेक्चर चालू होतील या बॅच मध्ये ठीक आहे चलो ईश्वर के प्रति प्रगाढ़ एवं स्थाई आस्था का भाव डैश डैश कहलाता है उपरोक्त वाक्य में रिक्त स्थान पर किस शब्द का प्रयोग सर्वाधिक उपयुक्त है यहाँ पे कौन सा शब्द सही बैठेगा भक्ति मुक्ति विरक्ति आसक्ति ईश्वर के प्रति प्रगाढ़ एवं स्थाई आस्था का भाव भक्ति कहलाता है मुक्ति कहलाता है विरक्ति कहलाता है या आसक्ति कहलाता है क्या कहलाता है ईश्वर के प्रति प्रगाढ़ एवं स्थायी आस्था जो रहती है उसे क्या कहते हैं? प्रेम कहते हैं हम्म मुक्ति क्या कहते हैं? उसे भक्ति कहते हैं, ठीक है थीके? भक्ति कौन सा पर्याय बराबर है फिर हमारा ऑप्शन एक बराबर निम्नलिखित वाक्यांश के लिए सार्थक शब्द का चयन कीजिए जिसकी उपमान न हो जिसकी उपन, उपमान न हो उसे क्या कहते हैं अकथनीय उपमान उपमेय अनुपम कौन सा आंसर सही रहेगा जिसकी कुछ भी उपमा नहीं हो अभी उपमा अलंकार सीखा होगा आपने मदे मदे आपन। तो। का जर बघितलं असेल तर उपमा अलंकार दोघांमध्ये तुलना करतो आपण सारखेपणा दाखवतो पण ज्यांच्यामध्ये काहीच सारखं नाहीये जिसमें कुछ भी समान न हो उसे क्या कहते हैं जिसकी कुछ भी उपमा न हो उसे अनुपम कहते हैं अनुपम कौन सा पर्याय बराबर पर्याय चार बराबर निम्नलिखित वाक्य में अशुद्धि पहचाने हमें हमेशा सच का साथ देना चाहिए हमें हमेशा सच का साथ देना चाहिए कौन सा शब्द अशुद्ध है हमें चाहिए हमेशा साथ कौन सा आंसर सही रहेगा हम्म ठीक है तो यहाँ पे हमेशा था ओके करेक्शन हुआ है यहाँ पे हमेशा था तो यह अशुद्ध है क्या आएगा यहाँ पे हमेशा आएगा हम्म हमें हमेशा सच का साथ देना चाहिए पर्याय तीन बराबर गोलियों की बाढ़ हो गई उपरोक्त वाक्य में रेखांकित शब्द के स्थान पर उचित शब्द क्या होगा ठीक है बाढ़ शब्द को अधोरेखित किया, किया है रेखांकित बाड, किया है बाढ़ बाढ़ की जगह पे क्या आएगा घटा समुद्र गोलियों की घटा हो गई गोलियों की समुद्र हो गई गोलियों की बाहर हो गई गोलियों की बहुछार हो गई ठीक है अभी बाढ़ नदी को आती है बराबर तो कौन सा आंसर सही रहेगा यहाँ पे हम्म गोलियों की बहुछार हो गई पर्याय कौन सा बराबर पर्याय चार योग्य निम्न वाक्य में रेखांकित शब्द के विलोम शब्द से रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए अभी विलोम शब्द ढूंढना है राग और डैश डैश दोनों विपरीत भाव है द्वेष रहित रागी सराग राग और उसका विलोम राग का विलोम क्या रहेगा सॉरी पर्यायवाची रहेगा फिर यहाँ पे राग मतलब द्वेष पर्याय कौन सा बराबर राग और द्वेष दोनों विपरीत भाव है पर्याय एक बराबर आकाश में बिजली चमक रही है उपरोक्त वाक्य में रेखांकित शब्द के उचित पर्यायवाची शब्द का चयन विकल्प में से कीजिए आकाश में बिजली चमक रही है खनक वासव चपला धनत बिजली शब्द का क्या करना है बिजली शब्द का समानार्थी शब्द हमें ढूंढना है मतलब पर्यायवाची शब्द हमें ढूंढना है मराठी व्याकरण में बहुत बार हुआ है हमारा ये ठीक है बिजली यानी कि वीज मराठी में वीज कहते हैं इसको तो और समानार्थी शब्द कौन सा रहेगा इसको खनक वासव चपलाया धनद कौन सा आंसर सही रहेगा बिजली को और क्या कहते हैं चपला कहते हैं पर्याय कौन सा बराबर बराबर। आगे का क्वेश्चन देखने के पहले एस एस के लिए हमने नया चैनल ओपन किया है टिक्कर का नया चैनल है टिक्कर मराठी एस एस सी नाम है जिन्होंने अभी तक ये चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है बहुत जल्द इस पे हम लाइव लेक्चर लेके आने वाले हैं तो एक भी लेक्चर मिस ना हो इसलिए वो सब स्टूडेंट इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ठीक है आगे का बहुत महत्वपूर्ण पैराग्राफ मतलब गद्यांश उतारा हम इसे कहते हैं पांच क्वेश्चन इसमें पूछे जाते हैं वहां पे एक एक सिर्फ अंडर जहां पे रिक्त स्थान दिया है वहां पे एक एक शब्द डालना है वहां पर भी हमें ऑप्शन दिए होते हैं ज्यादा आसान रहता है ये ठीक है चलो देखें मनुष्य की पहचान उसके आचरण और डैश डैश से होती है मानसा की जी ओ है कशापासन होते आचरण मित्र, परिवार व्यवहार या परमार्थ मनुष्य की पहचान किससे होती है किससे की जाती है आचरण और व्यवहार से की जाती है ठीक है पर्याय तीन बराबर ओके मनुष्य की पहचान उसके आचरण और व्यवहार से होती है सात्विक व्यवहार तथा धर्म नीति आदि की डैश डैश से किए जाने वाला अच्छा और शुभ आचरण सदाचार है धर्म नीति आदि की क्या धर्म नीति आदि आदि संपत्ति सृष्टि दृष्टि या कमी हम्म क्या आएगा यहाँ पे सात्विक व्यवहार तथा धर्म नीति आदि की दृष्टि से किया जाने वाला अच्छा और शुभ आचरण सदाचार है इसके ठीक डैश डैश भ्रष्टाचार शब्द है याचा एकदम समानार्थी या आएगा पर्याय तीन बराबर या विपरीत आएगा अच्छे आएगा मिलिया आएगा या साथ आएगा क्या आएगा पे इससे ठीक विपरीत भ्रष्टाचार शब्द है म्हणजे याचा एकदम उलट है भ्रष्टाचार शब्द इससे विपरीत है ठीक है क्या इसके ठीक विपरीत भ्रष्टाचार शब्द है जो मनुष्य दूषित और डैश डैश आचरण करता हो भ्रष्टाचार माणूस कसा होतो निंदनीय सम्मानित विवश या परमार्थी कौन सा पर्याय सही रहेगा यहां पे हम्म निंदनीय होता है ठीक है पर्याय एक बराबर देखो पैराग्राफ अभी निंदनीय आचरण करता हो वह भ्रष्टाचारी कहलाता है भ्रष्टाचार एक प्रकार का डॅश डॅश विकार है भ्रष्टाचार हे एक प्रकारचा काय बर हम्म स्वस्थ विकार है मानसिक विकार है व्यवहारिक विकार है या पारिवारिक विकार है भ्रष्टाचार क्या है मानसिक विकार है पर्याय कौन सा बराबर पर्याय दो बराबर तो देखिए एक बार पूरा पढ़ के सही तो है या नहीं सब चारा? हमने जो पांच शब्द ढूंढे हैं वो देखो मनुष्य की पहचान उसके आचरण और व्यवहार से होती है सात्विक व्यवहार तथा धर्म नीति आदि की दृष्टि से किया जा किया जाने वाला अच्छा और शुभ आचरण सदाचार है इसके ठीक विपरीत सदाचार के विपरीत भ्रष्टाचार शब्द है जो मनुष्य को दूषित और निंदनीय आचरण करता हो वह भ्रष्टाचारी कहलाता है भ्रष्टाचार एक प्रकार का मानसिक विकार है यहाँ पे हमारा पैराग्राफ कंप्लीट हुआ क्वेश्चन भी कंप्लीट हो गए और लेक्चर भी कंप्लीट हो गया तो जिनको जिनको लेक्चर पसंद आया है लेक्चर को लाइक कीजिए शेयर कीजिए ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक ठीक है कल फिर फिर मिलेंगे सोलहवा प्रैक्टिस लेके तब तक जो हुआ है वही पढ़िए ध्यान से अच्छे से पढ़िए ठीक है मिलते हैं कल तब तक टिक्कर मराठी के नए नए वीडियोस देखने के लिए ये चैनल को पहले सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को शेयर कीजिए और पसंद आता है तो लाइक कीजिए बाय बाय टेक केयर विश ऑल बेस्ट जय हिंद